बचाओ बचाओ बचाओ। बचाओ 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 बचाओ। टीम्स पहुंच गई, जगह दीजिए इनको, मीडिया बरादरी के लोग साइड में रहिए। बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड अपना काम कर रहा है। They have already entered the site to locate all explosive devices if anyone is cleared that. जी बहुत बड़ी बमबारी कर दी दुश्मनों ने। बचाओ बचाओ बचाओ। नहीं मानता है जो माना हुआ जर्नलिस्ट है इसको जोड़ना है। बराबर Chief Warden, Deputy Chief Warden, volunteers, and now the ambulance has arrived. यहाँ पे SDRF के टीम यहाँ पे उनको रेस्क्यू। And ultimately this report will be filed by the inside जगह दीजिए। Progress, carry on. Yes, बिल्कुल। और ये जो मॉकड्रिल एक्सरसाइज में हमारे जिला इंतजामिया के आला अफसरान मौजूद थे, के साथ ये रेस्क्यू से नीचे स्ट्रेचर पे विक्टिम को भेजा जा रहा है। खुद समझिए जब ये एफर्ट्स होते हैं कितने लोगों की जानें बचती है, और यही है मॉकड्रिल एक्सरसाइज का मकसद कि ज्यादातर इंसानी जानों को ज़ाबिते के तौर पे अपने असिस्टेंट कमिश्नर रेवन्यू साहब से गुजारिश करूं छोड़ दे। पहले मैं सभी टीम्स का जो यहाँ पे जिन्होंने शिरकत की उनका शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने बेहतरीन तरीके से ये जो इवेंट था इसको ऑर्गेनाइज किया है,
और सक्सेसफुली यहाँ कंक्लूड किया है। तो ये आपको पता ही है सभी लोगों को, ये जो मॉक ड्रिल है इसका पर्पज यही है कि इमरजेंसी रिस्पॉन्सेज कैसे हम करते हैं उसको कैसे इम्प्रूव करते हैं। तो इसीलिए हमने यहाँ भी आज ये एक मॉक ड्रिल की एक्सरसाइज की है, लाइक नेचुरल डिजास्टर्स या फायर्स या जो सिक्योरिटी थ्रेट्स है उसमें हम जो हमारे जो हम इवेलुएट कर रहे हैं कि प्रिपेयर्डनेस हमारे जिले की किस तरह है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो प्रिपेयर्डनेस हमने यहाँ देखी है वो बहुत ही अच्छी थी और बहुत ही काबिल तारीफ थी। और हमने एक जो प्लान के तौर पे जो हमने यहाँ प्लान बनाया था डिस्ट्रिक्ट का वो इन प्लेस है इस वक्त, बिल्कुल सही तरीके से जा रहा है। और आइंदे से भी ये प्रोग्राम हम यहाँ करते रहेंगे। और मैं सभी जो यहाँ पे खासकर SDRF, सिविल डिफेंस, जितने भी यहाँ महकमे हैं जिन्होंने इनमें पार्टिसिपेट किया, पैरामिलिट्री, सबों को मैंने यहाँ पे देखा कि उनकी कारकर्दगी किस तरह अच्छी रही है। बहुत ही शुक्रगुजार हूँ कि वो यहाँ आए और इसमें पार्टिसिपेट किया। थैंक यू। सब डिवीजन लेवल पे भी ये मॉक ड्रिल होते रहेंगे। और हमने ऑलरेडी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ हिदायत है कि हर एक तहसील लेवल, सब डिवीजन लेवल पे ये मॉक ड्रिल्स चलते रहेंगे। और जो हमारी प्रिपेयर्डनेस है वो किस तरह से चल रही है वो हम आगे भी देखते रहेंगे। थैंक यू।